देखिए दोस्तों, इसकी हार्नेस शॉर्ट थी, जली हुई, तो ये हमने इसको काट कर देन इसको रिपेयर कर रहे हैं। नए वायर इसमें हमने डाल के निकाल दिए हैं। ये सेंसर के भी पूरे हमने नए डाले हैं क्योंकि वो निकालने में वो भी ख़राब थे, हो गए थे। ये देखिए, इसकी पूरे हार्नेस हम रिपेयर कर रहे हैं, नई नई डाल रहे हैं मोटर हार्नेस। ये देखिए, कटर हमारा थोड़ा ख़राब है तो इसलिए ये ऐसी कटी है, लेकिन हाँ, इसको हम पूरा फिनिशिंग के साथ पूरा रिपेयर करके देन आपको कंप्लीट भी बताएंगे। इस वीडियो में बने रहिए।